करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और दुआ है कि अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ो आमान में रखे। नेचर एंड विलेज लाइफ की तरफ से एक नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप पहले की तरह इस वीडियो को भी पसंद करेंगे। बहुत गर्मी आज बनी हुई थी, उसके बाद आंधी आई है और बारिश हुई है, जिसके बाद मौसम बहुत ही सुहाना हो गया है और मैं थोड़ा बाहर भी निकला हूँ, ये वीडियो भी बना रहा हूँ। और पहले मैंने आंधी की वीडियो भी बनाई है और बारिश की भी, तो चलें आज की वीडियो में देखते हैं।